तो मैं फिर कभी कभी नाज से कहा करता हूँ, खुदा जाने बुलंदी है कि पस्ती, पर जहां मैं हूं वहां कोई नहीं है। आप जहां हैं, जिस मकाम पर हैं, आपकी तबीयत शुक्र के अंदर ढली हुई हो, ना कदरी और ना शुक्री, ये जवाले नेमत का बायस बनती है। कभी ना शुक्री ना करें, जो चीज है उस पर खुदा का ढेरों ढेर शुक्र अदा करें और हर हाल में शुक्र अदा करें। कहे मालिक ने जो मुझे दिया है करम ही हो गया।